ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أما بعد فأعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن हर किस्म दी हमदो सना अल्लाह जल्ला जलालहु दी जाते अक्दस वास्ते दरूदो सलाम इमाम नबीईन खातम नबीईन शफीउल मुस्लिमीन रहमतुल लिल आलमीन सय्यिदिना जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दी जात पाक वास्ते हजरात मोहतरम बड़ी पुर रहमत बाबरकत रात मोहब्बत नल प्यार नल सवाब दी नीयत रख के अल्लाह दे घर अंदर तशरीफ रखो अल्लाह पाक तुहाडा बैठना अपनी बारगाह दे अंदर कबूल और मंजूर फरमाए मालिक कायनात इस प्रोग्राम नु कामयाबियां नाल हमकिनार फरमाए अल्लाह पाक हजरत हाजी अताउर रहमान पंजाबी साहब को शिफाए कामिला आजला नाफिया अता फरमाए हजरात मोहतरम जदों किसी कमजोर इंसान को दुनिया अंदर किसी वढेरे नाल कम पै जाए ते उदों इंसान कोई ऐसा बंदा तलाश करता है जिहड़ा उहदी सिफारिश करके उस वढेरे कोलों उस साहिब हसीयत को कम करवा दे एक कायनात पे एक आम अंदाज एक आम उसूल चलता है एक अदालत बड़ी आला अदालत लगन वाली है उस अदालत के अंदर भी मुसलमानों कलमा गो अल्लाह के हजूर किसी ना किसी की सिफारिश की जरूरत पेश आए जिवें असीं दुनिया से अपने काम लई सिफारशी तलाश करते हैं ना इवें कयामत वाले दिन अल्लाह के हजूर भी सानू सिफारशियां की जरूरत पेश आएगी और मालिक कायनात के हजूर हर बंदा सिफारश नहीं पेश कर सकता जिवें साढ़े हाँ नजरिया बन गया किसे बंदे दी वाह वाही सुनी के जनाब बड़ा अल्लाह वाला है उन्हें बड़े साल हो गए ने नहाता कोई नहीं वो मजसूब बन गया उदा दुनिया नाल ताल्लुक कोई नहीं ते लोकी कहन लग पैंदे ने जनाब ये रब दा वली हो गया रब दा प्यारा हो गया असी इहदी बैत हो गए हां ते कल कयामत वाले दिन इन्हें साडी अल्लाह दे हुजूर सिफारिश करवा के ते सानू पार लगा देना है ऐसा बिल्कुल अकीदा और नजरिया नहीं रखना सब तो पहले कुरान पे तुसी गौर करना कि सिफारिश के मुताल्लिक कुरान ऐलान की करदा है ते फिर साडी सिफारिश करनी किने किने में आइए जरा गौर करना तवज्जो करना इलाहुल आलमीन ने अपने महबूब पैगंबर इमामुल अंबिया खतीबुल अंबिया जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नबी पाक अलैहिस्सलाम दा नाम है मोहब्बत नल प्यार नल दुरूद पाक पढ़िया करो जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नबी पाक अलैहिस्सलाम दे सीने पाक ते अल्लाह ने कुरान नाज़िल फरमाया अल्लाह फरमांदे ने अल्लाहु ला
لہو ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ. اللہ فرماتے ہیں کائنات دے لوگ اللہ کون ہے؟ لا الہ الا اللہ. جدے تو علاوہ الہ کوئی نہیں، جدے تو علاوہ مشکل کشاہ کوئی نہیں، جدے تو علاوہ بگڑیاں بڑھان والا کوئی نہیں، جدے تو علاوہ نفع نقصان دا مالک کوئی نہیں. اللہ توحید تو آباد کر دے پہنے گے کیونکہ عقیدہ توحید والا ہے. اللہ فرما دے نے کائنات دے لوگو یا لم ما بین ایدیہم وما خلفهم. اللہ سارا کچھ جانن والا ہے، مالک کائنات ہر قسم دی بات نو جانن والے نے. تے اللہ پاک نے اپنے دربار اندر صرف او دی سفارش قبول کرنی ہے جنوں اجازت مل جائے گی. جنوں اجازت نہیں پاویں جڈا مرضی نیک ہووے اعلی ہووے، اللہ دے دربار دے اندر سفارش نہیں کر سکدا. اللہ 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 برا غور کرنا، توجہ کرنا، اللہ دے دربار دے اندر کنہاں نوں سفارش کرن دی اجازت ملے گی؟ میری گل تہاڈی اما جان سیدہ عائشہ صدیقہ سب کو رضی اللہ تعالی عنہ فرمادیاں نے کائنات دے لوگوں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے ما من رجل مسلم یموت فیقوم علی جنازته اربعون رجلا لا یشرکون باللہ شیئا. مانی فرمادیاں نے لوگوں نے جدو کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے اس کائنات فانی تو کوج کر جاتا ہے، او دا جنازہ آ جاتا، میت آ جاتی ہے، او دے جنازے اندر چالی ایویں دے بندے شریک ہو جاتے ہیں جنہاں کدے اللہ نال شرک نہیں کیتا ہے، جنہاں کدے رب نال کسے نو ساجی نہیں بنایا ہے، جنہاں رب نال کسے نو حصے دار نہیں بنایا ہے. مانی فرمادیاں نے لوگوں نے او چالی بندہ اللہ دے حضور میت دی سفارش کر دیں گے، مالک ساڈا امیر گناہگار ہے، اے دے گناہ معاف کر دیں گے، اے دیاں غلطیاں معاف کر دیں گے. اللہ سی آئے بیٹھے ہیں دی سفارش کرن لئی، اے نو جنت دا داخلہ عطا کر دیں گے. نبی پاک فرما دینے لوگوں میں اے 40 مواحد بندے اللہ دے حضور جدوں سفارش کر دینے گے. اللہ فرما دینے میرے بندے ہوں تو سا میری توحید دا پاس رکھے آگے، تو سا شرک تو اپنے آپ کو بچا کے رکھے آگے. آج تسی اس بندے دی میرے دربار وچ سفارش کر دے پے ہو، جاؤ میں تہاڈی سفارش نو قبول کر کے تینو جنت دا داخلہ عطا کر دیتا اے. اللہ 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 ہے، اے سفارش کرن والا کون ہے؟ اے توحید پرست ہے. لوگوں مواحد ہونا بڑی وڈی دولت ہے، توحید بڑی وڈی دولت ہے، بڑی وڈی نعمت ہے مواحد بن جانا ہے. جڑا بندہ غیر دے بوئے تے چھک جائے اس بندے نو رب پسند نہیں کردا ہے، اس بندے دی رب سفارش قبول نہیں کردا ہے. اس لیے اللہ دا در نہ چھڈیا کر، رب دے در تو علاوہ کسے اور دے سامنے زمینے دے آگ نہ جھکایا کر. اللہ ہو اللہ اللہ ہے، پھر کیوں نہ محبت نہ کہہ دیا ہے اللہ ہو اللہ اللہ. خدا چھڑ کے بندیا ہے تو ہور در تے جانا، جب ہی اپنی میں قبر تے جھکانا. خدا چھڑ کے بندیا، خدا چھڈ کے بندیا توحید دا ترانہ ہے، مواحد بنو تے محبت کرو. خدا چھڈ کے بندیا ہے تو ہور در تے جانا، جب ہی اپنی میں قبر تے جھکانا. خدا چھڈ کے بندیا ہے نبی دی نبوت دا اقرار کر کے، تے دامن رسالت محمد دا پھڑ کے، اماماں دے قولاں نوں مسلک بنانا، اماماں دے قولاں نوں مسلک بنانا. تو در در تے جانا تے دور دور کرانا. خدا چھڈ کے بندیاں،
अल्लाह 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 ने आगे हजरात मोहतरम दरा गौर करना तवज्जो कर दे जाना है। पाक अलैहिस्सलाम दी हदीस मुबारक तुम सुनावा है। आका अलैहिस्सलाम ने दूसरा सफारसी दसिया है। आका फरमांदे ने कायनात दे लोगो जदों कल कयामत दा दिन होएगा है रब दी अदालत लग जाएगी, रब्बे रब्बे कायनात दा दरबार लग जाएगा है, मालिक कायनात दे दरबार अंदर बड़े वड्डे वड्डे सफारसी आण के दो केड़े केड़े आगे बड़ा गौर करना फरमाया है। अस्सियाम वल कुरान यशफानी लिल अब्द यौमल कियामा। अल्लाह फरमाते ने ऐ कायनात दे दुनिया दे लोगों में जड़ी किताब असी नाजल की थी है एक किताब कल साडे दरबार दे अंदर आएगी यानी कुरान पाक है। अल्लाह अल्लाह है जेड़ा कुरान आया बड़ी अजमत वाले के बड़ी शान लेके ते मुकाम लेके आया है। अल्लाह अल्लाह तवज्जो मेरे वाल करना गौर कर दे जाना है। आका फरमाते ने लोगों में ये कुरान अल्लाह के दरबार च सफाई करेगा की करे सारे बोलो की करेगा सफारिश करेगा। तेने सफारिश किवें करनी है इंज सफारिश नहीं करनी है इनू सजा के अलमारियां दी जीनत बना दिता जाए ते रख दिता जाए ते सफारिश करे ना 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 है। नबी पाक फरमांदे ने इकराउल कुरान है फइन्नहू याती यौमल कियामति शफीअन लिअस्हाबिही। लोगो कुरान पढ़िया करो लोगो कुरान दी तिलावत करिया करो। केड़ा कुरान पढ़ो जेड़ा रमजान बाबरकत महीने अंदर आया है। केड़ा कुरान पढ़ना है जड़ा नबी पाक दे पाक सीने ते आया है। केड़े कुरान दी तिलावत करना है जिनू जिब्रील लेके आया है। केड़े कुरान दी तिलावत करना है जेड़ी लैलतुल कदर दी असीम रात अंदर अल्लाह ने नाजल कीता है उस कुरान दी तिलावत करना है। आज भी ताक राते है हो सकता है अल्लाह लैलतुल कदर दी रात बना देना है। आज दी रात कुरान पढ़ना है आज रात इबादत करना है आज दी रात रब दे सामने सजदे करना है। मेरा ईमान ते यकीन है बंदा आज इबादत करेगा है जे रब लैलतुल कदर दी रात बना दीती ते अल्लाह ने लिख देना है मेरा बंदा 84 साल कुरान पाक दी तिलावत करदा रहा है। अल्लाह अल्लाह एडी रहमत ते बरकत वाली रात है फिर क्यों ना मोहब्बत नाल कह दें के अज रात बन के आई अज रात बन के आई रहमत भरा खजाना अज रात बन के आई रहमत भरा खजाना रहमत भरा खजाना है। उम्मत नबी दे कीते बख्शिश दा इक बहाना अज रात बन के आई रहमत भरा खजाना है। ते कैसी रात है अरशा तो फरशताई फरशा तो अरशताई अल्लाह दे नूर दिया हर सिमत हिलशाई अल्लाह दे नूर दिया हर सिमत हिलशाई अनमोल हर घड़ी ए अनमोल हर घड़ी ए मौसम है बहुत सुहाना अज रात बन के आई रहमत भरा खजाना। अगला जुमला बड़ा प्यारा है अल्लाह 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 है ए रात बाग वाली कुरान लेके आई ए रात बाग वाली कुरान लेके आई ए रात बाग वाली कुरान लेके आई उम्मत नबी नबी दे कीते फैजान लेके आई उम्मत नबी दे कीते फैजान लेके आई मिलनी है अज मुआफी वेला
रहमत बन के आई, रहमत भरा खजाना। अल्लाह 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 के नबी फरमाते ने लोगो कुरान सिफारिश करेगा है जेड़ा लैलतुल कदर दी रात अंदर आया है, रब दे दरबार अंदर आएगा ते आगर्दा करेगा है, ऐ मेरे मौला ने ए बंदा तेरा मेरी तिलावत करदा रिया है, कुरान पढ़दा रिया है, कुरान पाक नाल प्यार करदा रिया है, ऐ मेरे मौला अज मैं तेरे दरबार अंदर एदा सिफारशी बन के आ गया वा, एदी सिफारिश करदा पिया वा, एदे हक अंदर मेरी सिफारिश नु कबूल कर लेना है। नबी पाक फरमाते ने कुरान दी सिफारिश अल्लाह कबूल फरमा लेगा है, ते दूसरा सिफारिशी केड़ा है, फरमाया जेड़ा बंदा रोजे रखदा होएगा है, जेड़ा बंदा रमजान दे रोजे रखदा होएगा है, जदों कल कयामत दा दिन होएगा है, एक रोजा रब दे दरबार अंदर आएगा है, ते आके अर्दा करेगा या अल्लाह है, मौसम बड़ा सख्ती दा है, मौसम बड़ा शिद्दत ते हिद्दत वाला है, इनू प्यास लगदी रहेगी, ए प्यास बर्दाश्त करदा रहा है, इनू भुख लगदी रहेगी, ए भुख बर्दाश्त करदा रहा है। अल्लाह जी सारियां चीजां इहदे सामने सन, इहदी दस्तरस दे अंदर सन, इहदी ताकत ते कुवत दे अंदर सन, लेकिन इहने किसे चीज नूं हथ नहीं लाया है, इहने रोजा निभाया है, इहने गर्मी वल नहीं वेखिया है, इहने मौसम दी सख्ती वल नहीं वेखिया है, अल्लाह जी रोजा निभांदा रहा है, अज मैं तेरे दरबार अंदर इहदी सिफारिश करना है, अल्लाह जी इहदी सिफारिश मेरी सिफारिश दे हक अंदर कबूल फरमा लौंदा है। नबी पाक फरमाते ने लोगो ए रमजान दे रोदे ते कुरान अल्लाह दे दरबार दे अंदर सिफारिश करेगा, अल्लाह इहदी सिफारिश नु कबूल फरमा के अपने बंदे नु जन्नत दा दाखला अता कर देगा। अल्लाह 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 कुरान पढ़ कुरान पढ़ रमजान दे महीने अंदर रोजे रख, अल्लाह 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 एक दो दिन रह गए ने, अल्लाह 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 रब नाल मोहब्बत दियां गल्लां ते प्यार दियां गल्लां रब नाल वादे कर लेने, अल्लाह मैं कुरान पढ़दा है इहनू मेरा सिफारशी बना दे, अल्लाह मैं रोजे रखदा है इहनू मेरा सिफारशी बना दे, मेरा ईमान ते यकीन है। जदों बंदा यकीन रख के सवाब दी दाखला सी पक्का कर देना है। अल्लाह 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 है हजरात दे मोहतरम दरा गौर करना तवज्जो कर दे जाना है। अल्लाह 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 है ए रमजान ते कुरान है ए रोजा ते कुरान है इन्हें साडी सिफारिश कर देनी है, ए दिन जांदे पए ने इन्हां दिनां दे अंदर अपने सिफारशी तलाश कर लौंगे इन्हां नूं पक्कियां कर लौ ताकि साडी सिफारिश कर देना है। अल्लाह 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 है फिर मैं मुहब्बत नाल कहना वांगे के रोजेदार नूं कल बख्शाणा कुरान दे रोजे दे। मौलाना बशीर अदीदी साहब हाफिज़ाहुल्लाह ताला बड़ा प्यारा कलाम लिखा है, दुआ करो अल्लाह उन्हें सेहत आफियत वाली जिंदगी अता फरमाए। बड़ी प्यारी गल करदे ने फरमांदे ने रोजेदार नूं कल बख्शाणा कुरान ते रोजे ने, रोजेदार नूं कल बख्शाणा कुरान ते रोजे ने, सोने रब नूं कल मनाणा कुरान ते रोजे ने, रोजेदार नूं कल बख्शाणा कुरान ते रोजे ने, दुआ करनियां कल सिफारशां ने अल्लाह देणियां कर नवाजशां ने, तंबू रहमत दा बण जाणा कुरान ते रोजे ने। सारा दौर मेरा लगी जाए तुसी भी बुलंद आवाज नाल कहो सुभान अल्लाह। रोजे रोजेदार नूं कल बख्शाणा कुरान ते रोजे ने, ते अगला जुमला बड़ा प्यारा है, असियाम वल कुरान मियां लिल अब्दी यशफान मियां, लिल अब्दी यशफान मियां, फयु शफान बन जाना कुरान ते रोजे ने। अल्लाह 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 दरा गौर करना तवज्जो करते जाना कल रात मौत
मुबारक सुनावा है मेरे और तुसां दे पीर मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम फरमांदे ने लोगों में आखरी हदीस सुनाण लगियां नजर तवज्जो करदे जाना गौर करदे जाना है नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम फरमांदे ने लोगों में कल कयामत दा दिन होएगा है सारे लोग अल्लाह दे दरबार अंदर जमा हो जाणगे मैदान ए माशर लग जाएगा है हर बंदा अपने गुनाहों दे मुताबिक पसीने अंदर शराबूर होएगा है कोई जनाब अपने पैरों तक डुबिया होएगा है कोई जनाब अपने टफड़ियां तक डुबिया होएगा है कोई अपने घुटनियां तक डुबिया होएगा है कोई जनाब पेड़ तक ते किसी दे सीने तक पसीना आंदा होएगा है बड़ा हैबतनाक मंजर होएगा है रब दी अदालत लगी होएगी नबी पाक अलैहि सलाम फरमांदे ने मालिक कायनात बड़े गुस्से अंदर होणगे अल्लाह ने हजे हिसाब किताब शुरू नहीं कीता होएगा है मालिक कायनात ने हजे हिसाब दा आगाज नहीं कीता होएगा है लोग कहणगे यार बड़ी परेशानी दा मौका है बड़ी तकलीफ दा मौका है ए जो करोना कोई बंदा लेके आओ जेड़ा साडी सफारिश करे ना है अज सानू पार लवा देना है अज साडी सफारिश करके हिसाब किताब शुरू करवा देना है ऐशा मस्जिद अंदर आण वाले ओदरा गौर करे आ जेंगे इस हदीस पाक नु सुन के ते अपना कीदा बना ले आ जेंगे रब दे दरबार विच ऐने बंदे सफारिश नहीं कर दे रब के दरबार में जेड़ा आया तुमने सिफारिश नहीं कर देनी है रब ने हर किसी की सिफारिश कबूल भी कोई नहीं करनी आगे दरा गौर करना तवज्जो करना है नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं लोगों में सारे लोग चल के ते जनाबे सैयदना है आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे कोल आणगे ते आके अर्दा करनगे अब्बा जान सैयद बुलदे आदम सारी इंसानियत दे बाप अल्लाह ने तुहाडे तो नस्ले इंसानी आगाज कीता है बड़ी अजमत वाले हो बड़ी शान वाले हो बड़े मुकाम ते मर्तबे वाले हो आओ नजर रब के दरबार अंदर ते साडी सिफारिश कर दियो ना है ताकि अल्लाह हिसाब किताब शुरू कर लेना है तवज्जो मेरे वल करना है नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने लोगों में जनाब ने सैयदना है आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जवाब दे देणगे ते आखणगे ना ना मेरी औलाद ते मेरे बच्चे अज मैं रब के दरबार विच कोई नहीं जाना है मैं शर्म से हयाम दिए ने अब्बा जान की बड़े आ तुसी ते बड़े अजमत वाले हो फरमाया मैनु अल्लाह ने दरख्त दे करीब जान तो मना कीता सी मैं चला गया मैनु हया आ गई है मैं रब दे दरबार अंदर नहीं जाना है अल्लाहु अल्लाह अल्लाह गौर करना तवज्जो करना है देखो जिना कीदा बनाया है जनाब वो फलाना जड़ा है ना बड़ी पहुंची हुई सरकार है उन्हें साड़ी सिफारिश करनी ते बल्ले बल्ले हो जानी है आदरा दीसे पाक नु सुन ते फिर मैनु दस रब दे दरबार अंदर किनी ताकत ते ताकत है केड़ा जनाब एडा पावरफुल है जेड़ा आवे ते रब दे सामने गल करे जनाब आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहंदे ने मैं कोई नहीं जाना है मैनु रब कोल जांदे आ हया आंदी है लोग चलणगे ते जनाब जनाबे नूह अली सलातो सलाम इनकार कर देंगे आखणगे ना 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 अज मैं भी कोई नहीं जाना है नूह पैगंबर जी तुसा क्यों नहीं जाना है आप फरमाते ने मैनु अल्लाह ने मना कीता सी मैं अपने बेटे दियां सिफारिशां कर बैठा सां मैं अल्लाह ने डांटिया ते मैनु हुण याद ही है मैं कोई नहीं जाना है लोग चलणगे ते जनाबे सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोल चले जाणगे ऐशा मस्जिद अंदर आण वाले हो मेरे बुजुर्गो दोस्तों ते भाईयो अल्लाह दे घर अंदर बैठण वाले उधरा तवज्जो करिया जेंगे ए जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ए कोई आम बंदा ते आम नबी नहीं ए ओ अजमत वाला नबी है जिनु मैं ते तू नहीं बल्कि अल्लाह आप अपना दोस्त कहंदे ने अल्लाह दा कुरान ऐलान करदा फरमाया है वत्तखज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला
ਵੱਡੇ ਕਿਸੇ ਖਤੀਬ ਨੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਹੈ, ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਹੈ। ਰੱਬ ਆਪ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਹੈ ਇਬਰਾਹੀਮ ਮੇਰਾ ਦੋਸਤ ਹੈ, ਇਬਰਾਹੀਮ ਮੇਰਾ ਯਾਰ ਤੇ ਬੇਲੀ ਤੇ ਸੱਜਣ ਹੈ। ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਹ ਦੀਆਂ ਸੁਨਤਾਂ ਵਾਲਾ ਪੈਗੰਬਰ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਬਾਪ ਨੂੰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਆਪਣਾ ਇਲਾਕਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਸੋਜਾ ਨੂੰ ਜੰਗਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਛੋੜ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਸ਼ੀਰਖਾਨ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਗਰਦਨ ਤੇ ਛੁਰੀ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਰੱਬ ਦੀ ਖਾਤਰ ਇੰਨੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਪੈਗੰਬਰ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਚੱਲ ਕੇ ਜਾਣਗੇ ਐ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ, ਐ ਅੱਲਾ ਦੇ ਖਲੀਲ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਦੋਸਤ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ। ਆਓ ਨਜ਼ਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਸਾਡੀ ਸਵਾਰੇ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਣਗੇ ਨਾ ਨਾ ਨਾ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਵੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਹੋ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹੈ, ਐ ਅੱਲਾ ਦੇ ਖਲੀਲ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਬਣਿਆ ਹੈ। ਆ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਸੜਨਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਹੋ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹੈ। ਜਨਾਬ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਕੋਲੋਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਮਾਯੂਸ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਚੱਲੋ ਜਨਾਬ ਮੂਸਾ ਦੇ ਕੋਲ, ਬੜੀ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲਾ ਪੈਗੰਬਰ, ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਪੈਗੰਬਰ, ਬੜੇ ਮੁਕਾਮ ਵਾਲਾ ਪੈਗੰਬਰ, ਬੜੇ ਮਰਤਬੇ ਵਾਲਾ ਪੈਗੰਬਰ, ਕੈਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਕਲਾਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਵਕੱਲਮ ਅੱਲਾਹੁ ਮੂਸਾ ਤਕਲੀਮਾ, ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਰੱਬ ਨਾਲ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲਾ ਪੈਗੰਬਰ, ਬੜੀ ਅਜ਼ਮਤ ਵਾਲਾ ਪੈਗੰਬਰ ਤੇ ਸ਼ਾਨ ਵਾਲਾ ਪੈਗੰਬਰ। ਲੋਕ ਚੱਲਣਗੇ ਤੇ ਜਨਾਬ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੋਲ ਆ ਜਾਣਗੇ, ਆ ਕੇ ਆਖਣਗੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਰੀਮ ਜੀ, ਐ ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਜੀ, ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਸਾਡੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਦਿਓ ਨਾ। ਤੇ ਜਨਾਬ ਮੂਸਾ ਫਰਮਾਣਗੇ ਨਾ ਨਾ ਬੇਲੀ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮੁੱਕਾ ਮਾਰ ਬੈਠਾ ਸਾਂ ਤੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਮੁੱਕੇ ਨਾਲ ਮਰ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦਿਆਂ ਹਯਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਹੋ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹੈ, ਓਏ ਤੂੰ ਕਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ੀ ਬਣਾਈ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਸਾਲ ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਫਾਈ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਪਾਕੀਜ਼ਗੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਊਚ ਨੀਚ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਤੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ੀ ਬਣਾਈ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸੁਬਹ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਡੁੱਬਿਆ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਤੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ੀ ਬਣਾਈ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਐ ਐਡੀ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਵਾਲੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ, ਸ਼ਾਨਾਂ ਵਾਲੇ, ਮੁਕਾਮ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਜਨਾਬ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦੇਣਗੇ, ਉਹ ਫੈਸਲਾਬਾਦੀ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਚੱਲ ਕੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਨਾ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੋਲ ਚਲੇ ਜਾਣਗੇ, ਜਾ ਕੇ ਆਖਣਗੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਬੜੀ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ, ਬੜੀ ਮੁਕਾਮ ਹੈ, ਬੜਾ ਸ਼ਾਨ ਅੱਲਾ ਨੇ ਅਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਨ ਬਾਪ ਦੇ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਬੜੀ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ, ਆਓ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਅੰਦਰ ਚੱਲੋ ਨਾ ਹੈ ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਸਾਡੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਦਿਓ ਨਾ ਹੈ। ਤੇ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਨਾ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਵੀ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਦੇਣਗੇ, ਫਰਮਾਣਗੇ ਉਹ ਲੋਕੋ ਅੱਜ ਰੱਬ ਬੜੇ ਗੁੱਸੇ ਤੇ ਜਲਾਲ ਅੰਦਰ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਹੈ। ਵੇਖੋ ਨਾ ਕਿੰਨੀਆਂ ਅਜ਼ਮਤਾਂ ਵਾਲੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਤੁਰਦਾ ਪਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੰਦਰ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਆਪਣੀ ਪਿਆਰੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੁੱਲ ਨਬੀਆਂ ਉੱਥੇ ਨਾ ਕਰਮੀ, ਕੱਲੇ ਪੀਰ ਸਾਡੇ ਨੇ ਹਾਂ ਕਰਮੀ, ਜਦੋਂ ਕੁੱਲ ਨਬੀਆਂ ਉੱਥਾ ਕਰਮੀ, ਕੱਲੇ ਪੀਰ ਸਾਡੇ ਨੇ ਹਾਂ ਕਰਮੀ, ਉੱਥੇ ਸਭ ਨਬੀਆਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੂੰ, ਉੱਥੇ ਸਭ ਨਬੀਆਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਰਦਾਰ ਬਣਾ ਲੈਣਾ, ਉੱਥੇ ਸਭ ਨਬੀਆਂ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਰਦਾਰ ਬਣਾ ਲੈਣਾ, ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਨੂੰ ਸਜਦੇ ਕਰ ਕਰਕੇ, ਦਿਨ ਹਸ਼ਰ ਨੂੰ ਸਜਦੇ ਕਰ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲੈਣਾ। ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾ ਨਦਰਾਂ ਗੌਰ ਕਰ
करना है। नबी पाक अलैहि सलाम फरमाते ने लोगो सारे नबी इनकार कर देंगे ते मैं रब उम्मत दे नाल टुर पवांगा है, लोगों दे नाल चल पवांगा है, अल्लाह हु अल्लाह अल्लाह ते चलांगा है, ते चलदा चलदा रब दे हुजूर पहुंच जावांगा है, ते जाके आखांगा है ऐ मेरे मौला है अल्लाह हु अल्लाह अल्लाह है। नबी पाक फरमाते ने मैं अल्लाह दे हुजूर चला जावांगा है ते सिर सजदे अंदर रख देंगा है। ओ फैसला बादी ओ तौहीद समझो ना है, ओ फैसला बादी ओ मसलक दी पुकार समझो ना है, ओ फैसला बाद वाले ओ तेरा साडे अकीदे ते नजर पा के वेखो ना है। नबी पाक अलैहि सलाम फरमांदे ने लोगों है मैं जावांगा ते जाके सब तो पहला है रब दे हुजूर सजदा करांगा सिफारिश सिफारिश नहीं पहला सजदा करांगा है। पता लग्या जिथे नबी भी जाके सजदा कर देने गे उथे वली दी की ताकत है अल्लाह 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 है। नबी पाक फरमाते ने लोगों मैं सिर सजदे अंदर रख देंगा है। हदीस पाक अंदर तकरीबन नबी पाक एक हफ्ते दे बराबर सजदा करनगे ने, सात दिन सजदे अंदर पै लैणगे ने। अल्लाह नबी पाक नु कलिमा सिखाएगा है, नबी पाक को कलमे अदा करनगे ने। ते हदीस पाक विच आका फरमांदे ने लोगो अल्लाह फरमाणगे सत्तां दिनां तो बाद इरफा रासका या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने अल्लाह मैनूं हुक्म देणगे सोणिया सर उठाना है इरफा रासका है सोणिया सर झुकना है मंग की मंगना है सवाल कर की करना है। नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम फरमांदे ने लोगों सारे नबियां नूं अल्लाह ने एक दुआ मंगण दा इख्तियार दित्ता सी दुआ मंग लो ना कबूल कर देंगा जरूर कबूल करांगा है। सारे नबियां ने दुआ मंग ली पर मैं सदके अपने नबी की अदमत तो मैं सदके जावा नबी पाक दे उम्मत नाल प्यार तो अल्लाह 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 है। आका फरमांदे ने मैं दुआ कोई नहीं मंगी यार रसूल अल्लाह तुसी दुआ क्यों ना मंगी। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने गुनाहगार उम्मत नाल बड़ा प्यार है उस प्यार ने मैं दुआ नहीं मंगण दी। कल जो कयामत का दिन आएगा है उदो मैं दुआ मंगागा है। आका फरमांदे ने मैं अल्लाह दे हुजूर दुआ मंगागा है अल्लाह च मेरी दुआवां कबूल कर ला है। अल्लाह फरमान के ठीक है सोनिया महबूबा तू मंगते सही ना है वेखी साड़ियां अतावां है तू मंगते सही ना है वेखी असीं तेरे सवाल का जवाब किन्नी मुहब्बत नाल देने आवे सल तोड़दा है सोनिया तू मंगी जा है असीं दे जावांगे तू सवाल करी जा है असीं तेरे सवालों के जवाब दे जावांगे तू इजहार करी जा है असीं उहदे ते जवाब दे देंगे बशफा तू शफा है सोनिया तू सिफारिश करी जा जिमें जिमें कही जाएगा उमें उमें कर लवेंगे जिन्हों जन्नत ले जाना है लै जाई ना है अल्लाह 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 है। नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम फरमाते ने लोगों में मैं जनाब सिर सजदे अंदर झुकांगा ते सवारी करांगा है मैं अपनी उम्मत नूं लै के ते जन्नत अंदर चला जावांगा है। जहन्नम विच सिर्फ ओ बंदे बच जाणगे जिन्हां ते अल्लाह ने हमेशा लई जहन्नम लिख दित्ती है अल्लाह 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 वह जिन्हां बारे रब ने हमेशा दा फैसला कर दिता है नबी सिफारिश करके उन्हां नूं बचा सकदे नहीं बचा सकते ने अल्लाह हो अल्लाह अल्लाह है। नबी पाक ने कल क़यामत वाले दिन साड़ी सिफारिश करनी है ना है देख कहण वाला बड़ी प्यारी गल कर दे ते बड़ी मुहब्बत की गल कर दे इंज मैं कहना के हदीस पाक दा तर्जमा कर दा है अल्लाह पाक अपने नबी नूं फरमांदे ने मुहब्ब अपने महबूब नूं कहिंदा है अल्लाह पिया कवे यार नूं अज तैथों नहीं इनकारी तू सजदे सर चुग लै महबूबा तू सजदे सर चुग लै जा बख्शी उम्मत सारी तू सजदे सर चुग लै ओ मेरे महबूब प्यारे तू सजदे सर चुग लै जा बख्शी उम्मत सारी तू सजदे सारे चुक लै ते अगला जुमला बड़ा प्यारा है के हर कोई तैनो लभदा फिरदा सब नू तेरिया लोड़ा सब नू तेरिया लोड़ा हर कोई तेरी सिफारिश पावे दस मैं किस नू मोड़ा दस मैं किस
मन्ना ना मैं तेरी गल नो महबूबा जे मन्ना ना मैं तेरी गल नो जे मन्ना ना मैं तेरी गल नो लोकी कहणगे वे यारी तू सजदे ओ सारे झुक ले अल्लाह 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 नबी पाक अलैहि सलातो व सलाम सिफारिशां करणगे हजरत मोहतरम पैगाम दे के गल मुकान लगियां लोगों में कुरान दी तिलावत करया कर रमजान दे रोजे रखया कर अल्लाह नु राजी करया कर ते मुवाहिद बन जा तौहीद परस्त बन जा नबी नाल प्यार कर नबी नाल मोहब्बत करना है अल्लाह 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 नबी नाल प्यार करेगा कुरान दी तिलावत करेगा रमजान दे रोजे रखेगा तौहीद परस्त बन जाएगा अल्लाह फरमान के बंदे आवे तू मेरी गल मन्नी है मेरे नबी दी गल ते लबैक कह आए जा मेरे बंदे आ मैं तेनु इना दी सिफारिश अता करके ते अपनी जन्नत दा दाखला अता कर छड़या है दुआ करो अल्लाह पाक सानू इना सारे सिफारशियां दी सिफारिश नसीब फरमा ए सिफारिश लबणी किवें कुरान सजा के रखिया गुलाब चढ़ा के रखिया सिफारिश नहीं लभनी कुरान पढ़िया सिफारिश लभनी है नबी पाक की सुन्नत पे चलिया सिफारिश लभनी है दुआ करो अल्लाह सानू उस कयामत वाले दिन सब तो आला सब तो अरफा सब तो उच्ची सिफारिश शफात मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम नसीब फरमाए व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अरज की जिब्रील सोने आके अरज की जिब्रील सोने आके चलो आका रब दा पैगाम आ गया है और सवारी ली दर ते बुरा प्यारे जा अक्सा च पहुंचे मोहम्मद प्यारे पढ़े सन नबी इल्तज़ारी च सारे पढ़े सन नबी इल्तज़ारी च सारे जा नबियां नू ऐलान जा नबियां नू ऐलान जिब्रील कीता सफा ठीक कर लो इमाम आ गया है सफा ठीक कर लो इमाम आ गया है अल्लाह दा कुरान फरमाया है सुबह من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى